الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال الله تبارك وتعالى إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون وقال الله تبارك وتعالى أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وقال الله تبارك وتعالى قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وقال الله تبارك وتعالى والذي خلقكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين
والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زور سے ایک بار درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وسندنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. بزرگان محترم, عزیز نوجوانوں, پردے میں بیٹھ کر سننے والی عزیز بہنوں اور ماں, آج ہم سبھی لوگ ضلع بھروچ کے تعلقہ انکلیشور کے سب سے بڑے گاؤں دیوا گاؤں میں ہم لوگ ایک تعزیت کی اور ایصال ثواب کی مجلس میں بیٹھے ہیں. ابھی پچھلے ہفتے ایک بہت نیک ماں باپ کی اولاد اور بہت نیک ماں باپ کی بیٹی صابر آپا نورات, شوہر کی طرف سے صابر آپا ٹوٹلا اور ناؤ, وہ رات کو آئے انڈیا, صبح اسپتال گئے, خود چلتے ہوئے رکشے میں بیٹھے اور ایک دو دن میں وہ اللہ کی ملاقات کو چلے گئے. ماں کسی کی بھی ماں ہوتی ہے. میں دارالعلوم میں جب صبح پڑھانے کے لیے نکلتا ہوں, پیچھے آدیواسیوں کا محلہ ہے, روزانہ ایک مرغی الگ الگ گھر سے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ نکلتی ہے. میں اپنے راستہ کاٹ کے جاتا ہوں, اس کو ایسا لگتا ہے کہ یہ مول صاحب, مرغی کو ایسا لگتا ہے کہ یہ میرے بچے کو پکڑنے کے لیے آ رہا. میں دور سے کٹ کے جاتا ہوں. میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں, اس ماں کو اپنے بچوں سے, مرغی کو اپنے بچوں سے کتنی محبت ہے کہ وہ مجھے مارنے کے لیے پیچھے دوڑنے کی کوشش کرتی, اس کو ہی ایسا لگتا ہے کہ میں شاید اس کے بچے کو پکڑ لوں گا, حالانکہ میں تو مدر سے جاتا ہوں. اس کا کوئی قصور نہیں مرغی کا, بس اس کو ایسا احساس ہوتا ہے کہ یہ میرے بچے 8-10 ہیں, شاید ان میں سے کسی بچے کو یہ پکڑ لے. روز یہ منظر میں دیکھتا ہوں. ماں پرندوں کی بھی ماں ہو, بھائی زور سے بے شک بولو, وہ آخر ماں ہے. یہ بھائی امتیاز اور عمران صابر آپا کے دونوں بیٹے اپنی ماں کی موت کی خبر سن کر, ان کو گھر والوں نے, رشتہ داروں نے بہت منع کیا, مگر ماں ماں ہوتی ہے, وہ اپنا کینیڈا چھوڑ کر تازہ تازہ ماں کو ایصال ثواب کرنے کے لیے وہ اسپیشل یہاں آئے. ان کو رشتہ داروں نے بہت سمجھایا کہ وہی صاحب ایصال ثواب کر دو, کہا نہیں, ہماری میری والدہ میری ماں یہاں سے چلتی پھرتی گئی اور ایک ہی دن میں اللہ کو پیاری ہو گئی, ہم تازہ تازہ ان کی قبر پر جائیں گے, آخر وہ ہماری ماں ہے. ماں کسی کی بھی ہو, گائے کا بچہ ہو, وہ ماں اور بیٹے بچے کا رشتہ ہے. بھینس اس کے بچے کے ساتھ, جانور اس کے بچے کے ساتھ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آئی, بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, کہ اللہ تعالیٰ کی 100 رحمتیں ہیں, 100 رحمتیں, صرف ایک رحمت دنیا میں اتاری ہے. دھیان سے سنو, یہ حدیث بخاری مسلم دونوں میں آئی, 100 رحمتیں ہیں اللہ کی, صرف ایک رحمت اتاری ہے. اس کا نتیجہ ہے کہ انسان ماں باپ اپنے بچوں سے, بچے اپنے ماں باپ سے, جانور اپنے بچوں سے, بچے اپنے ماں سے, باپ سے, رشتہ داروں سے, یہاں تک کہ مچھلیاں اپنے بچوں سے اور وہ مچھلی کے بچے اپنی ماں سے, ہر جانور چاہے وہ جنگل میں رہتا ہو یا سمندروں میں رہتا ہو یا ہواؤں میں اڑتا ہو, زور سے بے شک بولو, ماں اور بچوں کا رشتہ کوئی توڑ نہیں سکتا. غیر مسلم کیوں نہ ہو, ماں ماں ہے. تو یہ نیک ماں باپ کی بیٹی تھی صابر آپا, جن لوگوں نے ان کے ماں باپ کو دیکھا ہے. حاجی یوسف صاحب نورات مرحوم یہاں دکان چلاتے تھے پرانے مکان میں, ہم لوگ بچپن میں یہاں کھاری سنگھ اور خدا جانے کیا کیا لینے آتے تھے, سویٹ وغیرہ مدرسے سے. کتنے خاموش آدمی تھے, خاموش.
उनको अपनी तस्बीह और अपने दुकान से मकसद था, मस्जिद से मकसद था। मरहुमा साबिर आपा की माँ को जिन लोगों ने देखा, ये दोनों नेक माँ बाप थे और उन माँ बाप की नेक औलाद थी जो 63 या 64 साल की उम्र में कनाडा से यहां आए और अल्लाह को प्यारे हो गए। तो हमको दो ही बात पर आज के बयान का इन्हिसार करना है, दो ही बात पर, एक मौत किया है, एक और मौत के बाद एक नई जिंदगी है जिस पर हमारा ईमान कच्चा है और वो है कयामत का दिन, जहां अल्लाह ताला, जरा जोर से बेशक बोलो, जोर से, सब मां बहनें भी अपनी अपनी जगह बैठकर बोले अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं, जोर से बेशक बोलो, जहां कयामत के दिन अल्लाह सारे मुर्दों को दोबारा जिंदा करने वाला है। इस पर हमारा ईमान कमजोर है, मौत का हम नाम लेना नहीं चाहते, कयामत का जिक्र छेड़ते ही लोग भागते हैं। और हदीसों में आता है कि मौत और कयामत का जिक्र जिन मजलिसों में होता है, हदीस में है, उन मजलिस वालों की बोलो बेशक अल्लाह उम्र में बरकत अता करता है। दिल्ली में मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब थे, मेरी तो कई बार उनसे मुलाकात होती थी। फकीराना लिबास पहनते थे, 101 बरस की उम्र हुई, रमजान में इंतकाल हुआ, जिस साल मेरी अम्मी का इंतकाल हुआ 23 रमजान को, हजरत मौलाना वहीदुद्दीन खान साहब का 8 रमजान को इंतकाल, उसके बाद रमजान के बाद जुमा आया, हरियाणा में मौलाना इसहाक साहब का इंतकाल हुआ, 107 बरस की उम्र। ये सब के सब लोग मौत को ज्यादा से ज्यादा याद करने वाले थे। मौत मांगना नहीं है, समझो बात को, दोनों में फर्क है, मौत मांगना नहीं, बल्कि इंसान बहुत बड़ी बीमारी में भी आ जाए तो अल्लाह से यह नहीं कहना अल्लाह मुझे उठा ले, नहीं, अल्लाह से यह कहना है ए अल्लाह मेरी जिंदगी अच्छी है तो मुझे सबर अता फरमा इस बीमारी में, और मुझसे बर्दाश्त नहीं होता है, अल्लाह तुझे ठीक लगे तो मुझे जल्दी उठा ले, मैं तेरी इस तकलीफ को, जो नेमत है मुसीबत बीमारी, अल्लाह इसमें नेमत को बर्दाश्त नहीं कर सकता, मुझे दुनिया से उठा ले। मौत मांगने का हुक्म नहीं, अल्लाह तुझे ठीक लगे तो उठा ले, मौत को याद करने का हुक्म है। किसी का इंतकाल हो जाए, आदमी ये सोचे कि एक दिन मेरी मौत आने वाली है, भाई बोलो ने बेशक है कि? एक दिन सहाबे किराम जा रहे थे आप सलासम के साथ, बकरी का बच्चा मरा हुआ पड़ा था, मरा हुआ था, आप सलासम ने फरमाया मैं अश्तरी हाजा, भाई इस मरे हुए बच्चे को कौन खरीदता है मुझसे, आप सलासम ने फरमाया, सहाबा ने फरमाया अल्लाह के रसूल इसकी क्या कीमत है, ये तो मरा हुआ है, जिंदा होता तो इसकी कीमत होती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भाई फरमाया इसकी मौत से सबक लो, ये भी अल्लाह की मखलूक है, ये भी अल्लाह की मखलूक है, जब उसको मौत आई तो फरमाया इससे बड़ी मखलूक इंसान है अशरफुल मखलूकात, उसको भी इसकी मौत से सबक हासिल करो, बोलो बेशक इंसान को भी मौत आने वाली, बकरी के बच्चे से सबक फरमाया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे सहाबा आप कह रहे हो इसकी कोई कीमत नहीं, फरमाया इस बकरी के बच्चे की कोई कीमत नहीं, तो अल्लाह ने आसमानों जमीनों में जो खजाने बनाए हैं उन सारे खजानों की भी अल्लाह के नजदीक मच्छर के पर के बराबर भी कीमत, ये इस्तेमाल करने के लिए दिया। हम लोग मौत का नाम लेना ही नहीं चाहते। हजरत मौलाना इब्राहिम साहब देवला नामत बरकातुम का किसी ने 2 मिनट का बयान मेरे ऊपर भेजा था, हजरत ने खास एक जुमला फरमाया, कितने बड़े बुजुर्ग हैं, फरमाते हैं कि आजकल हमारे उलमा की मजलिसों में, ये जुमला उनका एक एक हर्फ नकल कर रहा हूं मैं, आजकल हमारे उलमा के बयान में और दीन के दाइयों के बयान में मौत और कयामत का जिक्र ही नहीं मिलता है, फरमाए ये कितनी गफलत की बात, जिस मजलिस में मौत और कयामत का जिक्र नहीं होगा उस मजलिस पर अल्लाह लानत उतारे। हर मजलिस जिसमें मौत और कयामत का जिक्र हो अल्लाह ताला बहुत खुश होते हैं। क्यों खुश होते हैं मालूम है? कि ये मौत पर और कयामत के दिन के बाद जो जन्नत की हमेशा की जिंदगी आने वाली है, जोर से बेशक बोलो, वो ये इस पर ईमान रखता है तो खुश होते हैं। वो रिज़वान मिनल्लाह अकबर, और कुरान में अल्लाह की रजामंदी दुनिया में सबसे बड़ी चीज है, अल्लाह जिससे राजी हो जाए। तो ये साबिर आपा बहुत नेक औरत थी। एक मर्तबा कुछ नौजवानों में लड़ाई होने का खतरा था, ये पिछली बार जब कनाडा जाई थी ना, इन्होंने एक लड़के को गाड़ी लेकर मेरे घर दौड़ा, क्योंकि खलील मौल साहब आवेला है, जरा गाड़ी लेने दौड़ तो जल्दी थी,
એવું લાગે કે આલેકો આજે લડે બળે કોઈ ડરો, લડકે કો ભેજા. મેં ઘર પર આયા તો ઇનકે હાથમાં ઇતની લંબી તસવીર, ઇતની લંબી સાબેરા પગ યાદ. મેં કિસી કા નામ નહીં લે રહા હું. ઉન્હોને કહા કે યે દોનો પાર્ટીઓ કો જરા સમજા દો, મુજે એસા લગતા હૈ કે કહીં યે લોગ ઝઘડ ન પડે, કહીં લડાઈ ન કર પાએ. કિતની ફિકર, આપ સોચો તો સહી. મુજે અપને ઘર બુલાયા ઉન્હોને, ફિર મેને ઉન બચ્ચો કો જિનકો કહેના થા, જો કુછ કહેના થા, વો સમજાયા ઓર વો દોનો શાંત હો ગયે, ઠંડે હો ગયે. માં માં હોતી. इतनी बड़ी तस्वीर उनके हाथ में थी. इनके शोहर बैठे हैं, देखो बाबू भाई नाव टूटला. उन्होंने मुझे बताया कि कुरान पाक, यहां आकर कुरान पाक उन्होंने खत्म किया, या कनाडा से कुरान खत्म करके आई वो, और यहां आकर अपनी नमाजें शुरू कर दी, तिलावत शुरू की, और एक ही रात रही, एक ही रात. मगर लोग मौत से सबक नहीं लेते. इंसान घर से निकलता है, कोई भरोसा नहीं कि आप घर पर दोबारा वापस आओगे कि नहीं आओगे. वक्का बादशाह क्यों ना हो. मैं अर्ज ये कर रहा था आप हजरात के सामने, वो साबिर आपा अल्लाह की रहमत में पहुंच गई. बाबू भाई कोया जो कनाडा से तशरीफ लाए हैं, मैं तरकेसर था, उनका फोन आया मुझ पर, आप पूछ लो उनको, वो गवाह है. मैंने असलम पीर को भी कहा कि आप उनको समझाओ कि बाहर के किसी आलिम का बयान रखो. बाहर के, मैं तो गांव का हूं, करते ही रहता हूं. मैं तो जनाजा भी खड़ा हो तो 2 मिनट आप लोगों को नसीहत कर लेता हूं, वो भी बयान ही होता है. मैंने उनको बहुत समझाया. ये बाबू मोटा नाव को भी पूछो आप कि आप बाहर के आदमी को बुलाओगे तो 2 आदमी ज्यादा आएंगे, मेरी गाड़ी आएगी, आप घबराओ नहीं, मैं बयान में भी आऊंगा. अगर ये नहीं माने, फिर मुझे मंजूर करना पड़ा और मैं आपके सामने हाजिर हो गया. तो मैं चंद बातें, मैं खास ये 2 बातों का जिक्र करना चाहता हूं. कुरान में अल्लाह ताला ने मौत के नाम से चैलेंज दिया है. चैलेंज, चैलेंज उसको कहा जाए कि सारी मखलूकात मिलकर भी, जरा जोर से बोलो, बेशक अल्लाह के चैलेंज को कोई उठा ना सके, उसको चैलेंज कहते. फरमाया बेशक वो मौत जिससे तुम भागते हो, فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ وہ تمہاری ملاقات کر کے رہے گی. ذرا قرآن کی آیت کا ترجمہ سنو. فرمایا بے شک وہ موت جس سے تم بھاگتے ہو, فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ وہ تمہاری ملاقات کر کے رہے گی. میں نے آپ کو ایک جنازے میں, دیوا گاؤں میں ایک جنازہ تھا, وہ دن 2-3 منٹ بیان کیا تھا. اس میں میں نے یہ بات ذکر کی تھی, کسی کو یاد ہوتا, मौत के बारे में, कि अल्लाह ताला ने हमारे दिमाग जो है ना, ये छोटा दिमाग और बड़ा दिमाग, कुरान ने तो 1500 साल पहले कहा था, साइंस वाले अभी ये 2-4 महीने पहले पहुंचे, मगर हम लोगों के पास टाइम का है कुरान पढ़ने का. अभी घर में फ्रीज खरीदना हो तो 25,000 रुपये कहीं से भी मार ठोकर करके भी लाएंगे, वॉशिंग मशीन लाना हो तो कुछ भी करेंगे, हीरो होंडा लाना हो, हीरो होंडा तो माँ बाप की छातियों पर लड़ाई करेंगे और हीरो होंडा 1 लाख रुपए का लाएंगे. मगर किसी को फिक्र नहीं होती कि गुजराती तफसीर कहाँ से छपी है और कौन सी अच्छी तफसीर है, जिसमें कुरान में अल्लाह ने क्या लिखा है. अभी इंग्लैंड एम्बेसी से लेटर आ जाए, या कुवैत एम्बेसी से, या कनाडा एम्बेसी से, और अंग्रेज़ी जानते नहीं हैं तो पहले निकला अंग्रेज़ी कौन जाने, जो नहीं कहीं कागर हो, कहीं वीज़ा तो नहीं, कहीं वीज़ा नहीं, खुशखबरी तो नहीं आई. जो नहीं जानता अंग्रेजी, अंग्रेजी जानने वाले के पास दौड़ेंगे कि देखो वीजा की खुशखबरी तो नहीं. क्यों? हम उस जबान को नहीं जानते. अल्लाह ताला कयामत के दिन अगर पूछेगा कि मैंने सारी जबानों की सरदार अरबी जबान को, जो खुदा की जुबान है, जो कब्र की जुबान है, जो मैदान हशर की जुबान है, जो जन्नत की जुबान है, जो हमेशा की जिंदगी की जुबान है, मैंने अरबी में आपके नाम एक मुबारक खत लिखा था, मुबारक खत लिखा था कुरान के नाम से, अरबी में था, तो अरबी जानने वालों के पास बैठते, समझते कि कुरान में मौत के बारे में क्या लिखा है. अल्लाह फरमा रहे तुम भागते हो जिस मौत से, भागते हो. अभी दिल्ली में जलजला हुआ 4-5 दिन पहले, गुजरात मित्र में था कि पार्लियामेंट खाली हो गई थी, भागी पूरे पार्लियामेंट, टोटली लोग बाहर आ गए थे. ये आपकी इंडिया की पार्लियामेंट की बात कर रहा हूं. कश्मीर में जलजला, उसके झटके दिल्ली में आए,
मैं आपको कुरान समझा रहा हूं, फइन इन्नल मौतल्लजी तफिरून मिन, जिससे तुम भागते हो। भाई सब मिलकर जवाब दो जल्दी से, खाने का दस्तरखान तैयार हो, जोर से जवाब देना, धीमे से नहीं। हम लोग भागते हैं, बोलो भाई, भाई जोर से बोलो ना, भागते हैं। कुरान समझा रहा हूं, जोर से बोलो, भागते हैं। पासपोर्ट पर वीजा लगकर आया, खुशखबरी आई, तुम्हारी पासपोर्ट आ गई, बोलो भाई पासपोर्ट लेने दौड़ेंगे या दूर भागेंगे, जरा जोर से बोलो जल्दी से, दौड़ेंगे। आपको बताऊं, कुरान समझा रहा हूं कि मौत से तुम क्यों भागते हो। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, हमने इसमें खाने रखे हैं, खाने की लालच, पीने की लालच, शादी की लालच, औलाद की लालच है, दुनिया में सफर करने की लालच, हीरो होंडा से सफर करने की लालच, प्लेन में बैठने की लालच, गाड़ी की लालच, एयर कंडीशन की लालच, नया मकान बनाने की लालच, नई सड़क बनाने की लालच, घरों में अच्छे पंखे लगाने की लालच, घरों में टाइल्स लगाने की लालच, हर चीज की लालच के खाने बनाए अल्लाह। कुरान कह रहा, मगर अल्लाह फरमाते हैं, पूरा मजमा जोर से बोलो, हमने मौत की याद का खाना रखा, जोर से बोलो भाई, नहीं। क्यों नहीं रखा है मालूम है आपको? अगर ये भी फिक्स कर दिया जाता ना, जैसे खाने पीने की लालच, नए कपड़े की लालच, हर चीज की लालच, तो हर आदमी अल्लाह का वली बन जाता। भाई जरा जोर से बोलते जाओ ना, वली बन जाता कि नहीं बन जाता? और जो मकसद है इम्तिहान, वो हासिल नहीं होता। इसलिए मौत का खाना दिमाग में रखा ही नहीं, इसलिए इंसान मौत से भागता है, धरती का मुआ के भागता है, भागम भाग। अभी अफगानिस्तान में धरती का मुआ 1200 आदमी मर गए, भागम भाग। अभी दुबई में 2 झटके आए, भागम भाग, रात को 2 बजे। कुवैत में 1 झटका आया, भागम भाग। अभी 4 दिन पहले यह कच्छ और भुज में आया, कल भी आया कच्छ में, कल भी आया, भागम भाग। जापान के पास परसों 3 दिन हुए, जो लोग दिन दुनिया व्हाट्सएप पर हैं उनको मालूम होगा। फिलीपींस में 6.7 का आया, आज पेपर में 3 दिन के बाद पेपर आया। गूगल पर भी बतला नहीं रही था, क्योंकि दिवाली चल रही थी पूरी दुनिया में, कितने आदमी, आज के पेपर में आया कि 40 आदमी मर गए परसों, जो धरती कम हुआ फिलीपींस में, पूरी धरती हिल रही। तबूक, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी सफर किया था वफात से पहले, गए हफ्ते तबूक में, 3.7 का धरती कम। नजरान में आया, नजरान भी मक्का मदीना के बीच में, अलबहा शहर सऊदीया में है, 4.7 का आया, 4.7, एक हफ्ते में 3 लगातार धरती कम। मक्के मदीने तक लोगों ने महसूस किए झटके, लोग भागते हैं, मौत से क्यों भागते हैं? अल्लाह फरमा रहे, हमने मौत का खाना रखा ही नहीं। अब रहा मसला मौत को कैसे याद किया जाए, तो फरमाया आलिमों की मजलिसों में बैठो, यूं मौत याद नहीं आएगी, बल्कि जो मौत के बारे में बोतला है वो बेचारा भूंडा बनता है। कयामत की निशानियों के बारे में समझा, कोई नहीं कहता कि फुला तारीख को, आज तक मैंने नहीं कहा कि फुला तारीख को कयामत आ रही, सिर्फ निशानियां बतला रहे। तो उम्मत सोएगी तो जगाना नहीं, आप मेरी जगह कल कयामत के दिन अल्लाह को जवाब देंगे आप? वो मुझे पूछेंगे कि तुझे ख्वाब बतलाए थे, उम्मत को मैं ख्वाब बतला रहा था, वो तुझे आकर बतलाते थे कि सूरज पश्चिम से निकल रहा है, तो तू उम्मत, तुझे इल्मे दीन दिया था, कयामत की निशानियां शुरू हो गई थी, पूरी उम्मत गफलत में सो रही थी, तुझे ख्वाब क्यों बतलाए थे? और तू देख रहा था जलजले हो रहे हैं, टाइम में से बरकत उठा ली, बगैर मौसम के बारिशें हो रही, अरब के बड़े बड़े बादशाह अपने इलाकों में मंदिर बनाकर जो है शिर्क की दावत दे रहे हैं, तुम ये सब धंधे देख रहे थे और उम्मत सो रही थी, तो मेरी जगह जवाब देने जाएंगे आप? अच्छे अच्छों के पायजामे ढीले हो जाएंगे कयामत के दिन, आसान काम नहीं रब्बुल आलमीन के सामने खड़ा होना। कहने का मंशा यह है, मौत को याद करने के लिए अहलुल्लाह के पास बैठना पड़ेगा। खानकाहों के बुजुर्गों के हाथ पर जवानी के जमाने से हाथ पर हाथ देकर बैठ होना पड़ेगा। ये दीवा गांव की तारीख और सुन्नत रही। यहां शेखुल इस्लाम मौलाना मदनी रहमतुल्ला अलैह, ये दोरियावाड़ी में मर्दों की लाइन लगी थी और घरों में बैठकर औरतों ने रस्सी पकड़कर बैठ ली थी। यहां बड़े बड़े अकाबिर आए, अल्लाह वाले आए, शायद गुजरात की सरजमीन पर इतने अल्लाह वाले नहीं आए जितना दीवा की सरजमीन पर आए।
हजरत कारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत जी मौलाना इनामुल हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना उमर साहब पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना मसीउल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, अमीर सीरत अमीर उस सीरत, सीरत के बयान में जिनका नंबर एक था, नाम याद नहीं आ रहा है, बड़े बड़े अकाबिर यहां तशरीफ लाए, मुजाहिद इस्लाम जिन्होंने जंग आजादी में बड़ा हिस्सा लिया था, वो बड़े बड़े अकाबिर यहां तशरीफ लाए, यहां रिवाज रहा, अब वो रिवाज टूटता जा रहा है। हमारे हाफिज अब्दुल समद नूरानी साहब थे, जरा जोर से आमीन के अल्लाह उनकी मगफिरत फरमाए, मैंने उनको ख्वाब में देखा इंतकाल के दूसरे दिन, मुझे कहने लगे अल्लाह गवाह है कि मौल साहब मारो मामलो बिल्कुल साफ और क्लीन थी गयो, अल्लाह गवाह है, अल्लाह ताला सुन रहा है कि मारो मामलो बिल्कुल साफ और क्लीन। उनकी जो चंद नमाजें बाकी थी मैंने अदा की और दूसरे दिन अल्लाह ने मुझे ख्वाब दिखलाया। ये बशारत है आपको, वो उलमा को बुलाते थे इम्तिहान में, दावत तो तबलीग आती उनको खाना खिलाते थे, हर नेक काम में वो हाथ मारते थे खानकाहों के बुजुर्गों के पास। आज भी कुछ नौजवान हैं एक दो जो उलमा को बुलाते हैं, मगर लोग उसकी कदर ही नहीं करते, बल्कि हम लोगों की फितरत है, फितरत किसी इंसान में एक बुराई हो, एक बुराई उसके पास दस अच्छाई है तो दस अच्छाई में से एक अच्छाई को पकड़ने के लिए तैयार नहीं, वो ढूंढते हैं कि इसके अंदर कोई बुराई है, वो बुराई ढूंढने की कोशिश करते। अब ये बाबू भाई कोया हो बाबू भाई ना हो, ये कोई मेरे रिश्तेदार नहीं रिश्ते में, मगर आप इनके दिल को पूछो कि आपने क्यों ये इतना बड़ा मजमा जमा किया कि ये मरहूम को ईसाले सवाब पहुंचाने के लिए। भाई जोर से बोलो ने क्या पहुंचाने के लिए। आप सरासम ने फरमाया अपने मरहूमीन के इंतकाल के बाद उनके नाम से ईसाले सवाब करो, चाहे बयान हो जाए, वाजू नसीहत हो जाए, कुरान खानी हो जाए, पानी के कुएं खुदवाए, पानी के पंप खुदवाए, बहुत सारी नेकियां, भूखों को खाना खिलाए, प्यासों को पानी पिलाए। बुराई देखने के लिए लोग तैयार रहते, ये कुर्बे कयामत की निशानियां है कि अमानतदार में ढूंढा जाएगा कि ये खयानत करता है कि नहीं, और जो खयानत करने वाला है उसको अमानतदार कहा जाएगा कयामत की निशानियों में। अर्ज करने का मंशा यह है कि आलिमों के पास बैठना पड़ेगा, मौत को याद करना हो तो दावतों तबलीग के काम में लगना पड़ेगा। शेख जकरिया की किताब फजाइल आमाल की तालीम आपके घर में हो या मस्जिदवार हो तो आपको अंदाज होगा कि उसमें मौत का कितना जिक्र है। शेख जकरिया की मुस्तकिल एक किताब है मौत की याद, आप उस किताब को पढ़े बगैर, आप पढ़ोगे ना रोए बगैर नहीं उठोगे, पत्थर दिल मोमबत्ती की तरह पिघल जाए मौत की याद। हमारा हाल तो ऐसा है कि मौत के वक्त जनाजा खड़ा है, दो मिनट नसीहत की जाती है तो भावुक देखा कि नहीं, भावुक बंदर भावुक उसकी तरह ऊपर देखते, ऊपर भावुक की तरह कोई नसीहत कर रहा है, ये सुनना चाहिए कि ये मौलाना दो मिनट मौत के बारे में क्या नसीहत कर रहा है, जानबूझकर ऊपर देखते हैं, ऊपर शायद जिब्रील के साथ कॉन्टेक्ट करते होंगे कि आवनार मानस हमारो छे हम ख्याल रख जो, ये दाऊदी बोहरा करते ना अपने मुल्लाओं के पास लिखवाते हैं कि जिब्रील ने मालूम था कि आवनार मानस आपड़ो अच्छे, मैंने कहा बाबा की खेती है ना तो आपको खत लिख देंगे। कितनी जहालत है उम्मत, आप सोचो जरा, हम लोग मौत का नाम लेना नहीं चाहते जो यकीनी चीज है। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुरान में, कुरान में आयत तो समझो जरा मौत के बारे में, मेरी और आपकी मौत, मुसलमान की मौत के बारे में अल्लाह ने कैसी बशारत दी है, उलमा बैठे इनको पूछ लो। अल्लाह ने इरशाद फरमाया जब गैर मुस्लिम मरता है जिसके पास ईमान नहीं उसकी मौत पर, कुरान कहता है फमा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्द वमा कानू मुनज़रीन, कुरान कह रहा है किसी गैर की मौत पर कभी आसमान भी रोया नहीं, कभी जमीन भी नहीं रोई,
जरा जोर से बेशक बोलो ना अल्लाह के बंदो, मोमिन की मौत पर कुरान कहता है मोमिन की मौत पर आसमान और जमीन रोता है। क्यों? मोमिन जमीन के जिन टुकड़ों पर नेकियां करता था वो जमीन के टुकड़े सूने पड़ गए, कुरान कहता है वो जमीन रोती कि यहां ये नेकियां करता था। आसमान इसलिए रोता है मोमिन की मौत पर कि उसकी मौत पर उसके अमाल बंद हो गए, दरवाजे बंद हो गए नेक अमाल के, लिहाजा जो है आसमान भी रोता है। यानी कुरान ये कह रहा है कि मुसलमान चाहे कितना ही गुनहगार हो, अल्लाह के बंदो बोलो बेशक हर मुसलमान गुनहगार। अल्लाह फरमा रहे हैं उसकी मौत पर बोलो बेशक आसमान और जमीन रोता है। ये आपको इससे बढ़कर क्या बशारत मिलेगी? मिशकात शरीफ की हदीस, कोई गैर मरता है गैर, इशारे में समझ जाओ, फरमाया 99 सांप कयामत तक उसको डंक मारते रहेंगे, मगर मुसलमान के बारे में हदीस में फरमाया, हदीस साफ अल्फाज है, उसको कोई सांप डंक नहीं मारेगा। शाह वलीउल्लाह साहब मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने इधर उधर घूमने जाते हो वैकेशन के जमाने में, कभी दिल्ली जाओ, देवबंद जाओ, सहारनपुर जाओ, अकाबरीन की मज़ारात देखो, बुजुर्गों से मुलाकात की नीयत से जाओ, फिर इन मज़ारात पर जाओ। शाह वलीउल्लाह साहब मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह ने दिल्ली जामा मस्जिद के नीचे, उनकी एक मस्जिद थी जो अभी निकली, बाकायदा ऊपर आ गई, रोड खोले जहाँ शाह वलीउल्लाह साहब दर्श देते, पूरी मस्जिद, मैं वहां जाके आया हूं, पूरी मस्जिद मिली छत के साथ मीनारों के साथ। शाह वलीउल्लाह साहब फरमाते हैं कि रात तन्हाई का वक्त है, जरा ध्यान दीजिए मोमिन की मौत के बारे में, तहज्जुद का वक्त, नमाज पढ़ ली मैंने तहज्जुद की, और ये हदीस की शरह लिख रहा हूं कि अल्लाह आपने 99 सांप का जिक्र क्यों किया, 100 का जिक्र क्यों नहीं, 101 सांप का जिक्र, 99 ही का जिक्र क्यों किया? फरमाया मैंने बड़ी बड़ी पिछले जमाने के उलमा की किताबें देखी, मैंने भी कलम छोड़ दिया कि इसकी मुराद तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, वल्लाहु आलम बि मुरादी। शाह वलीउल्लाह फरमा रहे कलम तो छोड़ दिया मैंने कि 99 सांप और कोई सांप मोमिन को नहीं काटेगा और गैर को काटेगा। फरमाया 99 पर मेरा दिल रुक गया कि 99 अल्लाह ने जिक्र क्यों किया। फरमाया शाह वलीउल्लाह फरमा रहे दिल्ली जामा मस्जिद में बैठा हुआ हूं, तहज्जुद का वक्त है और गैब से आवाज आई, ये अल्लाह के वली की करामत थी, आवाज ये आई, ए वलीउल्लाह तुम ये 99 का इल्म पूछना चाहते हो, पहले इसका जवाब हम बाद में देंगे, पहले ये बताओ पूरा मजमा जवाब दो, अल्लाह के नाम कितने हैं? 99। फरमाया मोमिन अल्लाह के हर नाम पर ईमान लाता है, लिहाजा उसको कोई सांप नहीं काटे, और गैर अल्लाह के हर नाम का इनकार करता है, लिहाजा उसको 99 सांप कयामत तक काटते रहेंगे। आमीन कहो, अल्लाह पूरी उम्मत की कब्र के अजाब से हिफाजत फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कब्र में अजाब होता है नमाज छोड़ने पर, रोजा छोड़ने पर, जकात छोड़ने पर, हज अदा न करने पर, कुर्बानी न करने पर, लोगों का हराम माल खाने पर, किसी का जमीन, किसी की जमीन, किसी का फ्लैट, किसी का मकान दबा लिया, कब्र का अजाब होता है। हराम माल खाया, किसी का दिल दुखाया, किसी पर तोहमत लगाई, शराब पी, शराब बेची, जुगाड़ खेलता है, जुआ खेलता है, कब्र का अजाब होता है। साहबा ने पूछा अल्लाह के रसूल हमको कभी नजर नहीं आया, हमको कभी कब्र का अजाब नजर नहीं आया। फरमाया अल्लाह ताला इंसान और जिन्नात के सिवा कब्र का अजाब सबको बतलाते, कब्र का अजाब इंसान को नहीं बतलाते और जिन्नात को भी नहीं बतलाते। साहबा ने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं बतलाते, जरा ध्यान से सुनो हदीस है और सही हदीस। फरमाया अगर अल्लाह ताला इंसानों को कब्र का अजाब बतला दे तो तुम मुर्दों को दफन करना छोड़ो, ये अल्लाह रहीम व करीम है, इसलिए वो कब्र का अजाब किसी को बतलाता नहीं। बहरहाल मुसलमानों मौत मोमिन के लिए जरा जोर से बेशक बोलो ना अल्लाह की नेमत है, मुलाकात का जरिया है, मौत के बगैर तुम अल्लाह से मुलाकात नहीं कर सकते, अपने मरहूम रिश्तेदारों से मुलाकात नहीं कर सकते। हर सोमवार को दरस कुरान होता है, ये देखो ये सामने बैठे हैं सूरत और बरोड़ा से, ये लोग लाइव करते हैं पूरी दुनिया में, ये दोनों हजरात
उस दिन हदीस आई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब कोई नया आदमी कब्रिस्तान में जाता है इंतकाल करके, तो पुराने रिश्तेदारों से, दोस्तों से, हदीस में उनसे मुलाकातें होती है, और नए आने वालों को घर वालों की खबर पूछते हैं, फुलां कैसे हैं, फुलां कैसे हैं, फुलां कैसे हैं। तो ये जो नए मरहूम गए ना, हदीस में है, अल्लाह के रसूल फरमा रहे, वो कहते हैं कि आपने फुलां साहब की खबर पूछी, वो तो दो हफ्ते पहले कब्रिस्तान आ चुके हैं, तब जाके वो पुराने कब्र वालों को खबर पड़ती है कि उनका भी इंतकाल हो गया, घर वालों के हालात पूछते हैं। और पहला सवाल करते हैं कि वो आखिरत की फिक्र करते हैं कि नहीं करते, ये पहला सवाल मुर्दों का। और दूसरा सवाल ये होता है क्या कयामत कायम हो गई, सही हदीस में, क्या कयामत कायम हो गई, यानी हदीस में हर मुर्दा नए आने वाले मुर्दे से मुलाकात करता है, तो पहला सवाल घर वालों की खबर और फिक्र आखिरत, और दूसरा सवाल होता है क्या कयामत कायम हो गई। अल्लाह अकबर, हर मुर्दा इंतजार करता है कि कब कयामत हो जाए, अल्लाह हमको कब्रों से निकाले और जन्नत में ले जाए। और आज का मुसलमान कयामत की निशानियां सुनने के लिए तैयार। आज मैं तरकेसर इतना जल्दी में था कि किम चौराहे तक मैं खुद ड्राइविंग करके आया, मेरा ड्राइवर नहीं था, किम चौराहे से मैं ड्राइवर लेकर आया, तो जल्दी जल्दी में वो किताब भूल गया। सऊदीया से मेरे पास एक किताब आई, इतनी जाड़ी किताब, इतनी मोटी, शेख यूसुफ अल वाबिल की, रियाज के बहुत बड़े हदीस के आलिम में, रियाज में रहते, मदीने मुनव्वरा वगैरह जामिया इस्लामिया और उम्मुल कुरा मक्के मुकर्रमा की यूनिवर्सिटियों में खिताब करने आते हैं। इतनी मोटी किताब लिखी, और किताब का नाम क्या, नई किताब आई 400-500 पेज पर, अशरातुस्सा, कयामत की निशानी, आज ही पढ़कर आया मैं थोड़ी सी। शुरू में लिखा है कि अल्लाह की कसम कयामत की बड़ी निशानियां शुरू हो गई और उम्मत गफलत में सो रही। अभी ताजा किताब आई, 20 किताबें मार्केट में आ गई, अभी ताजा मिजाल आ गई कि दज्जाल के निकलने की बिल्कुल तैयारी है। उलमा की किताब है अरबी और उर्दू में, क्या ये उलमा बेवकूफ है? हरम के इमाम का खुतबा मेरे नेट पर मैंने रिकॉर्ड किया, जो लॉकडाउन से पहले अरफात के मैदान में दिया था 50 लाख के मजमे में। हरम के इमाम का नाम है शेख माहिर अल मुईक अली हफिज़हुल्लाह, कसम खाकर खा रहे, कसम अरफात के मैदान में कि बड़ी निशानियां कयामत की शुरू हो गई और उम्मत गफलत में सो रही। उधर कब्रस्तानों में तैयारियां हो रही है कि कयामत हो गई। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज शरीफ में तशरीफ ले गए तो हजरत इसराफील फूकने वाले कयामत के दिन विसल बजाई। 1400 साल पहले की बात कर रहा हूं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज में गए तो फरमाया, देखा हजरत इसराफील को, देखा कि उनके, देखो ध्यान से, मुस्लिम शरीफ की हदीस में, उनके मुंह में विसल रखा हुआ है और वो अल्लाह की तरफ देख रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, मेरी उम्मत कयामत तक इसराफील अलैहिस्सलाम इसी हालत में रहेंगे, इंतजार कर रहे हैं कि कब सूर फूकने का हुक्म दे दे और सूर फूक कर दुनिया को खत्म कर। यानी उधर से कितनी तैयारियां हो गई और हम लोग उसके बावजूद गफलत में पड़े हुए। आसमानों पर तैयारियां हो गई और हम लोग मौत और कयामत का जिक्र करना नहीं चाहते। मौत, अभी मैंने मोमिन की मौत का जिक्र किया, आसमान और जमीन रोता है, कोई सांप मोमिन को काटता नहीं खबर में, ईमान की बरकत से। ये कोई छोटी मोटी फजीलत है, बहुत बड़ी फजीलत। बहरहाल अब आखिरी बात, बहुत सारे मेहमान दूर दराज से भी आए हैं तो हम जल्दी से दुआ करके रवाना कर दें। असल चीज तो दुआ करनी और मरहूम को इसाले सवाब हो जाए, चाहे वो एक घंटे में हो आधे घंटे में। अब आखिरी मसला रह गया, मौत के बारे में मैंने जो चीज बतानी थी आपको बतला दी। अब मसला है कयामत के दिन दोबारा जिंदा होने का, उस पर हमारा ईमान बहुत कमजोर है। अल्लाह कुरान में फरमा रहे, قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة। अबू जहल आया और कहने लगा, ए अल्लाह के रसूल, आप मरने के बाद दोबारा जिंदा होने का चैलेंज करते हैं, हम तो मर जाएंगे, हमारी हड्डियां चूर चूर हो जाएगी। قال من يحيي العظام, हमें दोबारा कौन जिंदा करेगा? अल्लाह ने फरमाया, कुल यूही हल्लदी
अरे अल्लाह के बंदो, मेरी बात नहीं, अल्लाह के नाम पर बेशक बोलना है। पूरी बात हो जाए तो जोर से बेशक बोलना, धीमे से नहीं। अल्लाह को राजी करने के लिए बोलो, मुझे खुश करने के लिए नहीं। अल्लाह फरमा रहे, वही तुम्हारी कब्र की मरी हुई हड्डियों में कयामत के दिन दोबारा जान डालेगा, जो मां के पेट में जब तुम 4 महीने तक मरे हुए पड़े थे। बोलो जोर से, बेशक पहली बार जिस अल्लाह ने जान डाली थी, कयामत के दिन वही जान डाले। माशाल्लाह, वही दोबारा जान डाले। हिसाब लेना है, किसी का खा गए, किसी की जमीन दबा दी, किसी का फ्लैट दबा दिया, किसी का दिल दुखाया, किसी पर तोहमतें लगाई, शराब पी, शराब बेचा, जुगाड़ खेला, यतीम और बेवाओं का माल खा गए, बहुत कुछ हो रहा है। जवानी में बालों की फैशन, कपड़ों की फैशन, सतर दिख रहा है पैंट में, पतलून में, घुटने दिख रहे हैं, घुटने, ऐसी फैशन वाली पैंट पहनी जा रही, सतर नजर आ रहा, बालों में कलर किए जा रहे हैं, चारों तरफ से मुंडवाए जा रहे हैं और बीच में चोटी की तरह बाल रखे जा रहे हैं। ये सब हदीस में आया, कयामत की निशानियों में है कि चारों तरफ से बाल मुंडवाएंगे और बीच में बाल रखेंगे। भाई ईमानदारी से बेशक बोलो, नहीं हो रहा है कि नहीं हो रहा है? हदीस में है, आप उलमा से पूछो। नाखून में कलर करवाए जाएंगे, नाखून में आम हो गया है, बालों का कलर आम हो गया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उम्र हो गई, सफेद बाल पर लाल बाल करने के बजाय काले कलर मारता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेहंदी न लगाए बल्कि काले बाल करता है। हदीस में है, जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघे। आप 50 से ऊपर हो गए ना, आप किसी को कह रहे हो कि मैं तो 15 साल का हूं, ये तो आपका चेहरा ही बतला रहा है कि आप कितने साल के हो। काले बाल करने से कोई जवान नहीं होता है। आप मेहंदी लगा सकते हैं, सिर्फ मुजाहिद आदमी हो, जो अल्लाह के राह में मुजाहिद हो, उसको काले बाल करने की इजाजत है। उसको बतलाना है सामने वाले को कि मैं बिल्कुल जवान, वो अल्लाह के राह का मुजाहिद है। आप सलासम ने इरशाद फरमाया, जब दुनिया नंगी हो जाएगी तो अल्लाह ताला टाइम में से बरकत को उठा लेगा, टाइम में से बरकत को उठा लेगा। बरस महीने के बराबर, महीना हफ्ते के बराबर, हफ्ता दिन में, दिन घंटे में, घंटा मिनट में, मिनट सेकंड में बदल जाएगा। ये 13 तारीख को हमारे दारुलूम की छुट्टियां हुई, 23 को पूरी हुई, 24 को सबक शुरू हुआ। हदीस के तलबा आए तो मैंने पहला सवाल किया कि सबक बाद में पढ़ाता हूं, पहले एक चीज का जवाब दो कि कितने दिन के बाद आए हो, कब छुट्टी हुई? कहा 13 को। कहा कब पूरी हुई? कहा 23 को। मैंने कहा बताओ कैसा लगा, कितने दिन रहकर आए? अल्लाह की कसम खा कर गया हूं, देखो मदरसे के तलबा कह रहे हैं, बयक जुबान बोले, ऐसा लगा कि कल गए थे और आज आ गए। भाई ईमानदारी से बोलो ना, वक्त में बरकत है, जोर से जवाब दो ना। उठा लिया, ये रविवार है आज, इतवार, कल आइंदा इतवार, देखना एक दिन की तरह आ जाएगा, एक दिन की तरह। हदीस में आता है कि शिकार करने वाला जब समंदर में जाल फेंकता है, जाल मछली को पकड़ने के लिए, यह हदीस में आया है, जो आपको कयामत की निशानियों में बतलाया गया। और जब मछली आ गई तो हदीस में है, शिकार करने वाला जाल को अपनी तरफ खींचता है कि मछली अंदर आ गई, अपनी तरफ खींच रहा, समेट रहा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, कुर्बे कयामत में जब दुनिया नंगी हो जाएगी, गांव गांव जीनाकारियां। आप ऐसा समझते हैं दीवा गांव में जीनाकारियां नहीं होती? धरती कम ऐसे हो, कितने झटके खाए दीवा वालों ने, भरूच वालों ने। मैं सिर्फ दीवा वालों की बात नहीं कर रहा हूं, दुनिया में कोई गांव खाली नहीं इस वक्त। आप मक्का मदीना जाकर पूछो, मक्का मदीना जाकर पूछ लो ना, आप जो लोग आते उनसे पूछो कि हालात कैसे, इतनी दुनिया नंगी हो गई, चुटकियों में लोग जीनाकारियां करते हैं, चुटकियों में। जरा जोर से आमीन कहो ना, अल्लाह जीना के ख्याल से भी बचाए, आम हो गए आम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे, फिर अल्लाह ताला टाइम में से बरकत को उठा ले। ये टाइम में से बरकत, अभी 2 साल पहले 10 दिन एक दिन की तरह लगता था, 10 दिन, अब तो 7 दिन एक दिन की तरह, और ज्यादा समेट रहा। और ये जो छुट्टियां गई ना हमारी, अल्लाह की कसम ऐसा लगा कि 2-4 घंटे में ही मदरसा वापस खुल गया। मौल साहब एहसास होता कि नहीं? बोलिए ना मौल साहब, झूठ तो नहीं बोल रहा हूं। वहां इनुस साहब खुल्लम खुल्ला निशानी, शिकार आ गया, शिकार इंसान है, अल्लाह की जाल में फंस गया इंसान।
अब अपनी तरफ समेट रहे, खींच रहे, और अंदर जाएगा आप देख लेना। अभी तो एक हफ्ता एक दिन की तरह लगा, फिर महीना एक दिन की तरह लगेगा। रमजान अभी गए, हम लोगों ने ईद की थी, 4 महीने बाकी रह गए, देख लीजिए आप, दमा दम टाइम जा रहा है। हमारी गफलत का हाल देखो, बगैर मौसम के बारिश। ये नवंबर दिसंबर में याद करना मुझे, मैं तो 12 साल से गूगल देख रहा हूं, गूगल पूरी दुनिया में बगैर मौसम के बारिश। शब्बीर भाई फांगू, आपके गांव के बड़े हजरत जी, आप इनसे पूछो, मेरे साथ ये राजस्थान आए थे, बाहर निकले 50 की गर्मी, जोहर की नमाज पढ़ने के लिए हम लोग नीचे उतरे, 50 लाल लाल टमाटर की तरह हो गए थे हम लोग, और असर के वक्त 49 थोड़ी सी कम हुई, और जो बारिश धमाके के साथ हुई है गर्मी में, बारिश सख्त, में अभी पिछले नवंबर दिसंबर में अंकलेश्वर में हुई, भरूच में हुई, कहां नहीं हुई मुझे बतलाइए आप, बगैर मौसम के बारिश है कयामत की अलामत में। ये मौलाना अब्दुल कादिर साहब बैठे हैं, नेपाल से आए हैं, मैं इनके यहां जाता हूं नेपाल, मौलाना से पूछिए कितने जलजले हो रहे नेपाल में, मौलाना ईमानदारी से कहिए, जरा जोर से बोलिए, हो रहे ना, हो रहे, पूछिए। अभी काठमांडू में हुआ, 7 आदमी मारे गए, बेशुमार नुकसान हुआ, पूरी धरती कांप रही। बुखारी शरीफ की हदीस, ला तकूम उस्सा हत्ता ला तुकसिरु जलाजिल, बुखारी की हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब बेहिसाब धरती कंप शुरू हो जाए समझ जाना कयामत करीब। अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया में तोड़ फोड़ शुरू कर दी, रोजाना 300 धरती कंप हो रहे। अभी घर से आया ना तो मैं देखकर, रास्ते में से देखकर आया गूगल मारकर, अभी रात 12 बजे पूरा रिकॉर्ड आएगा, 267 अभी 8:35 को थे, 267 धरती कंप पूरी कायनात में। आप यकीन ना है तो गूगल मारो, गूगल पर लिखो द लेटेस्ट अर्थक्विक्स इन द वर्ल्ड, गुजराती में लिखो दुनिया ना ताजे तर ना भूकंप, पूरा रिकॉर्ड आपको बतलाएगा पूरा रिकॉर्ड। अगर आपके यहां कछभुज में हुआ, नवसारी के पास हुआ, अभी सूरत में झटके आए, गूगल पे आ गया था, इन इंडिया नियर द स्टेट गुजरात नियर सूरत सिटी, 3.7 के धरती का। अल्लाह के बंदो, कयामत के दिन दोबारा उठना है, एक दलील बता दी मैंने आपको, दूसरी दलील जरा ध्यान से सुनिए, बहुत जल्दी बात खत्म कर देंगे। आप सलासम ने इरशाद फरमाया कुरान में, अलैहिस्सल्लाहु बिअहकमिल हाकिमीन की आयत में भी ये माना उलमा ने बयान किए हैं, भाई आखिरी बात है जरा जल्दी से सुन लो, मेहमानों को बहुत दूर दूर जाना है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दोबारा जिंदा करने का मामला किसी इंसान का नहीं, तुम वक्त के बादशाह भी हो तो तुम कब्र में हिलने नहीं पाओगे जब तक कि अल्लाह बोलो बेशक कयामत के दिन तुमको उठाए नहीं, कोई हिलने नहीं पाएगा। अभी डॉक्टर इब्राहिम वेड़छिया साहब का इंतकाल हुआ कोसंबा में, कितना जबरदस्त डॉक्टर था, मैं कह रहा हूं ऐसा बड़ा सर्जन इंडिया में शायद कोई नहीं होगा, इसलिए नहीं कह रहा हूं कि वो हमारे इलाके के थे, आप गूगल पे सर्च करो कि डॉक्टर इब्राहिम वेड़छिया कौन थे। ऐसे हाँ मूंगफली फोड़ते हैं ना, मूंगफली, हम लोग मूंगफली को क्या बोलते हैं, मगफड़ी, उंगली से कैसे फोड़ते हैं, इस तरह सेकंड में वो जो है लोगों के ऑपरेशन करते थे, खतरनाक ऑपरेशन, लोगों को उनकी जान बचाते थे, होश में लोग आ जाते थे। मगर देख लो आप 15 दिन बीमार रहे और कोरोना में, भाई बोलो ने बेशक शहीद हो गए कि नहीं हो गए, अपनी नेकियां लेकर चले गए, आमीन कह दो सब मिलकर, अल्लाह उनकी मगफिरत फरमा। अहमद भाई पटेल कोई छोटे मोटे आदमी थे, राष्ट्रपति उनके यहां लाइन में खड़े रहते थे, अडानी अंबाड़ी उनके यहां लाइन में खड़े रहते, दौलत क्या कम थी, इज्जत क्या कम थी, शोहरत क्या कम थी, मगर वक्त आ गया दुनिया छोड़कर चले गए। इकबाल भाई पीरामन वाले मिले थे, क्या नाम है, इकबाल भाई यहां आते हैं ना पीरामन से, मेहता, उस दिन मैंने वेड़छिया साहब का जिक्र किया था, मुझे जनाजे की नमाज के बाद कहने लगे, अल्लाह मौलाना खलील पटेल जो मानस चालोगे, यार अल्लाह ने हूँ पूछवा नहीं ताकत न हूँ पूछा, पटेल जो मानस चालोगे, भाई पटेल कौन बोलो ने जोर से कौन, अहमद भाई, बहुत नाम था उनका, वक्त आ गया, अल्लाह रब्बुल, इनकी मौत से सबक लेना है कि ये बड़ी बड़ी मूछ वाले कब्रों में चले गए तो हमारी तो मूछ ही नहीं। अल्लाह ताला इन लोगों की मौत से, दुबई का बादशाह दुनिया की सबसे ऊंची इमारत का मालिक था, किसी ने कंप्यूटर पर उसका फोटो बनाया था, 1.5 गज जमीन में सो गया, $25,000 अरब का मालिक था, अगर आप कंप्यूटर मारो ना तो तुम्हारे कंप्यूटर भी फेल हो जाए, ऐसी डॉलर,
25 अरब के बादशाहों का सरदार था, मगर जेर जमीन दफन हो गए। इनकी मौत से सबक लेना है। मौत को याद करने से कभी भी जल्दी मौत नहीं आती। हम लोग तो नहाते हैं कुरान हदीस में मौत और कयामत के जिक्र में। मैं तो 2007 से रोज करता हूं। उम्मत हार गई मगर मैं हारा नहीं, हारूंगा भी नहीं। अल्लाह ने मेरा खून अलग टाइप का बनाया है, उम्मत को जगा रहा हूं। लोग अपने हिसाब से गलत बातें करते हैं, इनके मौल साहब बिवड़ा हुए बुआ। डराने वाली जात तो अल्लाह की जात। मैं तो जगा रहा हूं कि गाफिलो होशियार हो जाओ, सोने वालों जाग जाओ, खुदा की कयामत आ गई। और ये तो दीवा गांव है, और हर जगह कह रहा हूं मेरी दीन दुनिया में उसके मवाद आ रहे हैं। और यही मुसलमान, मैं उनके घर नहीं गया, 52 आदमी अल्हम्दुलिल्लाह दीन दुनिया पढ़कर ईमान में दाखिल हुए। अल्लाह का शुक्र है ये रिपोर्ट हम तक मिली। और अब तो मैं पूरा काम उसके लिए तैयार कर रहा हूं। हमारा काम सिर्फ पहुंचा देना है, हिदायत देना। अल्लाह क्या गूगल पर सिराज भाई पटेल है रविंद्रा वाले, हाँ ये है बैठो, ये मुझे हिंदुओं के मेले में ले गए थे। ये लोग अल्लाह का करना कि अच्छा हो कि गवाह मौजूद है। ये हिंदुओं के मेले में ले गए थे, इनको वहां के महाराज ने कहा था पहला कयामत की निशानियों पर बोले मौल साहब ने ले आओ उनके। यानी इन लोगों को एहसास है, ये लोग गूगल पर देख रहे हैं, इस्लाम का मुताला कर रहे हैं। सिराज भाई जरा जोर से बोलो ना, ले गए थे नहीं ले गए थे पूछो आप। और गुजराती में कयामत की निशानियों पर बयान किया मैंने, मगर किसी ने इनकार नहीं किया, सब तालियां बजाते हो गए। इसलिए बोलो जरा जोर से बेशक, अल्लाह नबी के कलाम में कोई शक नहीं। एहसास हो गया कि ये सब कुछ हो रहा। अल्लाह के बंदो, मैं सिर्फ ये अर्ज करना चाह रहा हूं कि कयामत के दिन कब्र से जरा दोबारा जोर से बेशक बोलो, उठना है, उठना है। और जिंदगी का हिसाब मांगेगा। ग्राम पंचायत आपसे हिसाब मांगती है, तालुका पंचायत हिसाब मांगती है, ये लाउडस्पीकर वाले भी हिसाब मांगेंगे कि लाओ हिसाब लाओ। ये लाइट वाले लाइट का बिल मांगते हैं, वाटर वर्क्स वाले वाटर वर्क्स का बिल मांगते हैं कि लाओ हिसाब लाओ। जरा जोर से बेशक बोलो ना, अल्लाह ने तो पैदा किया, उनको हिसाब मांगने का हक है कि नहीं? इसलिए कयामत का दिन रखा है। अब वो आखिरी बात सुन लो, अल्लाह ताला फरमा रहे मैं कैसे जिंदा करूंगा। इंसान जब तू मां के पेट से पैदा हुआ तो तेरा कद इतना छोटा था, इतना छोटा। तू आया, तेरी मां ने तुझे एक हाथ में ले लिया, दो हाथ में ले लिया, छाती से लगाया, दूध पिलाया, तू कितना छोटा था। तू ये 5-6 फीट का कैसे हो गया? कुरान पाक में सूरह यासीन शरीफ कहा, मैंने तेरे बदन को जमीन की नेमतों में फैला दिया। ये 5-6 फीट का तू कैसे तैयार हुआ? कहा, तेरा बदन गेहूं, चावल, मकई, बाजरा, जवार, अनाज, गल्ला, दूध, दही, गोश्त, मत्था, मस्का, छास, शहद, पानी, खजूर, ड्राई फ्रूट, फ्रूट, इन सब चीजों में तेरा बदन मैंने छुपाए रखा था। गोया तेरा बदन फैला हुआ था जमीन की इन चीजों में। अंकलेश्वर के बाजार में गेहूं आए, वहां से दीवा के तेरे घर में आए। अल्लाह ने अपनी इज्जत की कसम, हदीस में है, इज्जत की कसम खा के फरमाया है, जरा जोर से बेशक बोलना, तुझे तो यह भी खबर नहीं कि गेहूं किस जमीन से पैदा हुए, इसका मालिक कौन था, तुझे तो यह भी खबर नहीं। तेरे पेट में जो कुछ जा रहा है वो सब अल्लाह को खबर है कि सब्जियां कहां के इलाके में पैदा हुई, वो कोई मुसलमान के खेत के थी कि मगन भाई छगन भाई के खेत, तुझे कुछ खबर नहीं। तेरे पेट में अल्लाह ने जा, और तू खा खा के बड़ा हुआ, गोया तेरा बदन मैंने जमीन में फैला दिया था, तेरे पेट में करीब करके तेरे पेट में डाल के तुझे 5-6 फीट का इंसान तैयार कर दिया। तेरा बदन तो जमीन में फैला हुआ था, कुरान कह रहा है। सुभान अल्लाह बोलना जब बात पूरी हो जाए। अल्लाह फरमा रहा, अगर तुझे मैं मौत दे दूं, तेरे कब्रस्तान में पानी का, नर्मदा का, तापी का सैलाब आ जाए और तेरे बदन को बहाकर भी ले जाए, तो मुझे खबर है कि तेरे बदन का हिस्सा कान का, नाक का, हाथ का, पांव का मिट्टी बनकर या हड्डी बनकर कहां पड़ा हुआ है। जब तेरे फैले हुए बदन को तेरे बॉडी में लाकर तुझे 5-6 फीट का इंसान बना के खड़ा कर देता हूं, अगर दोबारा ये बदन फैल जाए, बोलो जरा जोर से बेशक, तो मैं दोबारा इसको कयामत के दिन जो है जमा करने की पूरी ताकत रखता हूं। यह दलील कुरान पाक में दी है। आखिरी बात,
एक मिनट की बात। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तू कहे तो अभी जितने भी मुर्दे हैं कब्रिस्तान के सबको अभी आज बयान के बाद सबको जिंदा कर, एक सेकंड में। कुरान में है कलम हिम्बिल बसर, आंख के पलकारे में सबको जिंदा करूं, मुझे कोई ताकत लगाने की जरूरत नहीं, इरादा काफी, सिर्फ इरादा कर लो सारे मुर्दे जिंदा हो जाएंगे। क्या दलील दी है? फरमाया चल तू कहे तो अभी बयान के बाद चलो कब्रिस्तान में सबको जिंदा कर दो। शेख सादी रहमतुल्लाह ने तो खुश मिजाजी में बड़ी अच्छी बात कही, यानी हंसी मजाक में कही शेख सादी रहमतुल्लाह ने कि पहले सोच लो, अल्लाह ताला तो अभी कह गुलिस्तान में लिखा है, अल्लाह ताला तो अभी आप भी सारे मुर्दों को लगे, तुम्हारे घर के 10 मुर्दे आ गए हैं और तुमको यूं कहा घर क्या हमारू घर से खाली करो, बोलो हूं करो तुम्हें। शेख सादी कह रहे अगर घर में आ गए सारे मुर्दे क्या घर तो मारो जो खाली करो, बोलो क्या करेंगे आप, बोलो भाई चाहेंगे नहीं चाहेंगे, तो अल्लाह फरमा रहे कि सीधे रहो, वो जहां थे वहीं ठिकाने पर है, कयामत के दिन मैं दोबारा जिंदा करूंगा। फरमाते हैं कि जरा सोचो इंसान, तो अकल से सोच अभी जिंदा करके क्या करूं। उनमें वो मरहूमीन है दीवा गांव के कब्रिस्तान में जिन्होंने ये चारों मस्जिदें बनाई, मदरसा बनाया, वाटरवर्क्स बनाया, अल्लाह अल्लाह ये कितने बड़े बड़े काम हो, ये कब्रिस्तान का काम, ये वाटरवर्क्स का काम, ये अभी अभी इंतकाल हाजी इकबाल तुटला साहब और भी उनकी कमेटी में जो हजरात थे वो हमारे नूरानी साहब, ये मदरसा बनाया, स्कूल बनाई, इस्लामिक स्कूल बनाए, उसमें सबका ही हिस्सा है, सिर्फ नूरानी साहब का नहीं और इकबाल भाई टुटला का नहीं, पूरा मजमा बोलो बेशक सारे गांव वालों का हिस्सा है, सबने पैसा दिया, मगर किसी की जान लगी, किसी का माल लगा, किसी की ताकत लगी, किसी की दुआएं लगी, किसी का मशवरा लगा। अल्लाह फरमा रहे तुम कहो तो अभी जिंदा कर दूं, मगर मैं क्या करूं आज जिंदा करके तुम मुझे जवाब दो, कुरान में लिखा है। अल्लाह फरमा रहे अभी वो मुझे कहेंगे कि अभी हमारी नेकियां तो चालू है, उन मस्जिदों में नमाजें चालू है, तिलावत चालू है, एतिकाफ चालू है, दावत व तबलीग का काम चालू है, उलमा के बयान चालू है, जिक्र अज़कार चालू है, सब कुछ काम खानकाह ही निजाम चल रहे हैं, ये सारे कामकाज हो रहे हैं, तो अल्लाह ताला फरमा रहे उनकी नेकियां अभी पूरी नहीं हुई। भाई जोर से जवाब दो, उनकी नेकियां पूरी हुई? अल्लाह फरमान उनकी नेकियां पूरी होंगी। भाई जरा जल्दी बोलो ना, जोर से बोलो ना, ये मेहमानों का ख्याल करना, बोलो सब मिलकर उनकी नेकियां कौन से दिन पूरी होंगी? कयामत के दिन। जरा जोर से बोलो, इधर से आवाज नहीं आ रही, तो इनको जिंदा करने की जरूरत भी कौन से दिन पड़ेगी? कयामत के दिन। तो अल्लाह फरमा रहे इंतजार करो, बड़ी निशानियां शुरू हो गई, मैं सबको जिंदा करके उनके इनामात तकसीम करने वाला हूं। इसी तरह शराबी, जुगाड़ खेलने वाला, जीनाकारी करने वाला, लोगों पर तोहमत लगाने वाला, लोगों की गीबतें करने वाला, तुम कहो तो अभी इनको जिंदा कर दो। सिनेमा थिएटर खोलने वाला, तुम कहो तो अभी जिंदा करो, मगर क्या करूं आज जिंदा करके, अधूरी सजा दूं? वो जो बुनियाद डाल के गए वो गुना अभी भी चालू और कयामत तक चालू रहेंगे, लिहाजा उनका भी हिसाब मुकम्मल होगा। भाई दोबारा जल्दी से बोल दो कौन से दिन? तो अल्लाह फरमा रहे वो बड़ी निशानियां शुरू हो गई। मैं आपको यकीन के साथ कह रहा हूं 2010 में धुआं निकला, पानी पिला दीजिए, अब दुआ कर लेंगे, बात खत्म हो गई, अब मैं कुछ नहीं कहूंगा। 2010 में धुआं निकला आइसलैंड में, 14 अप्रैल से 24 अप्रैल तक कसम खुदा की एक सेकंड स्टॉप नहीं लिया उसे, पूरा यूरोप पकड़ में, पूरा अमेरिका, पौना हिस्सा अमेरिका का, आधा हिस्सा फ्रांस का, और इधर दुनिया भर की फ्लाइटें बंद, पूरा ट्रांसपोर्टेशन बंद, एक एक कंपनी को रोजाना $200 मिलियन का नुकसान था, ऐसी हजारों कंपनियां सब फेल हो गई। आपके दीवा गांव की फैमिली सलीम भाई चीना वगैरह को पूछ लो, ये बंबई से वापस आए थे, उनको पूछा भाई क्यों वापस आए, तो कहा उधर धुआं ऐसा निकला है कि फ्लाइट नहीं जाएगी। भाई जरा जोर से बोल दो ना, एक बार अपने मालिक का नाम बोलो ना, ये धुआं किसने निकाला था? ये पहली निशानी 25वें पारे में हो गई, आज तक कभी ऐसा धुआं निकला हो तो बताओ मुझे, आज तक निकला हूं मुझे बतलाओ। और तीन बड़े धरतीकंप जिसमें लोग जमीनों में डांट दिए गए, 2011 में जापान का, 2012 में तुर्की का, 2013 में इराक, ईरान, यमन और सऊदी अरब, और लगातार चालू, टाइम में से बरकत उठा ली गई। ये अरब के बादशाह लोग देखो ना, शिर्क कर रहे हैं, शिर्क, और बाकायदा आरती हम हाथ से उतर रहा है, बादशाह लोग, बादशाह लोग। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियों में बताया था कि जहां से इस्लाम फैला था इस्लाम वहां अजनबी हो जाएगा, बदल इस्लाम गरीबन वैसे उर्दू गरीबा, अकलमंद के लिए इशारा काफ़ी है। अब मुझे कुछ बोलना नहीं, क्योंकि मैंने मेहमानों को वादा किया था कि मैं 10 बजे बंद कर दूंगा। बस इसी पर इक्तफा करता हूं कि
अगर आप नमाज रोज़ा नहीं करते हैं तो इबादत में भी मजबूत हो जाइए। आप नमाज रोज़ा करते हैं मगर आप लोगों की ज़मीन दबाते हैं, किसी का फ्लैट दबाया, किसी का पैसा उधार लिया और फिर देने की बात नहीं, इनके कोना अपेला के तुम्हारा आपिस। उस दिन तिर्मिजी की हदीस आई थी, ये बैठे हुए हैं पूछ लो, ये लाइव वाले। आप सरासम एक हफ्ते से पहले एक मुसलमान का इंतकाल हुआ मदीने में, आप सरासम पर वही नाजिल हुई कि तो वही आई ने, तो आपने पूछा कि भाई फुला खानदान का कोई आदमी है, तो साहबा ने तलाश किया, कहा नहीं है। तो फरमाया कि उन खानदान वालों को खबर कर दो कि जिब्रील अलैहिस्सलाम आए थे और मुझे खबर कर दिए गए कि वो आदमी बहुत नेक है मगर एक मामले में जन्नत के दरवाजे पर उनको रोक लिया गया है। साहबा ने पूछा अल्लाह के रसूल क्या है वो मामला, क्या है, हम उनके घर वालों को क्या बताएं। फरमाया एक आदमी से 10 दिनार उधार लिए थे, उनकी नीयत थी देने की मगर उससे पहले इंतकाल हो गया है, उनके घर वालों को खबर कर। साहबा ने जाकर खबर की, वो 10 दिनार नाम से आसमानों से खबर आई, वो 10 दिनार उनके घर वालों ने चुका दिए। फिर दूसरी बार वही आई हुजूर सासम पर, तो आप सासम ने साहबा से फरमाया उनके घर वालों को कह दो कि तुमने 10 दिनार चुका दिया, उनको जन्नत में दाखिल कर दिया। क्या आसान काम नहीं, आसान काम नहीं, किसी का पैसा खा जाना, किसी की जमीन दबा लेना। अल्लाह मस्जिद और मदरसों की जमीन है, अल्लाह का डर तो देखो, मस्जिद और मदरसों की जमीन है कब्जा करके बैठे। 5 पैसे भी हो तो दे दो, इसलिए कुरान ने कहा किसी से उधार लो तो 2 गवाह रखो। कुरान ने ऐसे नहीं कहा कि कल उठ के भूल जाओगे, तो मामलात साफ करो, किसी का 5 पैसा सर पर न रखो, लिख लो कि फुला से मैंने पैसे लिए या फुला मुझसे पैसा ले गया। और आप किसी को माफ कर दो किसी ने लिया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत में एक वार्ड बनाया जहां इंतहाई खूबसूरत औरतें बनाई जन्नत में। अल्लाह ताला कर्ज के माफ करने वाले को कहेगा कि ये जन्नत की उन्हें जो पसंद आए इसमें से चुन ले, ये बदला है तेरा मेरे बंदे के कर्ज को माफ करने। झूठ न बोलो, गीबतें न करो लोगों की, कोई फायदा नहीं, कोई फायदा नहीं। तोहमतें न लगाओ किसी पर, शराब न पियो, जुगार न खेलो, जीनाकारियां न करो, शराब न बेचो, पड़ोसी के साथ मामलात सुधार लो। आप पड़ोसी के साथ, मैं जिस मकान में रहता हूं ना, चारों तरफ आदिवासी रहते हैं, आप पूछ लो, दीवा गांव के लड़के आते हैं चारों तरफ, मगर मेरा काम 1 सेकंड में करते हैं, 1 सेकंड में, वो औरत हो या मर्द। मैं भी उनको इतना खुश रखता हूं पैसों से वगैरह से। आप मामलात अच्छे रखो, वो आपसे करीब होंगे, दीन सुनने के लिए बैठेंगे। अल्लाह ने दीन में प्यार रखा है, पड़ोसी कैसा ही हो उसके साथ अच्छे सलूक का हुक्म है। किसी से बातचीत बंद कर दी हो तो सलाम दुआ शुरू कर, वो आपको शायद ऐसा कहेगा कि इसकी मर्जी थी तो आया, मैं तो नहीं गया, मगर अल्लाह आपसे राजी होगा आपने सलाम कलाम। अब टाइम नहीं रहा है कि आप मामलात साफ ना करो, साफ कर लो, पैसे का मामला हो, जमीन का मामला हो, कोई सा मामला हो साफ कर लो। पैसे ना हो तो माफी तलाफी करा लो मगर साफ करा लो, बड़ा खतरनाक मसला है। और कब्र में जो गए उसके बाद आपको हिलने नहीं देगा, और फिर आप कहो कि सुभान अल्लाह, लोग तो सुभान अल्लाह कहते हैं, सुभान अल्लाह नहीं, अल्लाह भी बोलने की इजाजत नहीं होगी। आमाल का वक्त खत्म हो गया, जो वक्त मिला है उसकी कदर कर लीजिए और कब्रस्तान जाया कीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़ुरुल क़ुबूर फ़इन्नहा मुज़क्किरतुन लिल आखिरा, कब्रस्तान जाया करो, उसे आखिरत की फिक्र पैदा होती है। इस कब्रस्तान में मेरे वालिद भी हैं, मेरी वालदा है, मेरे मामू है, मेरे बहनोई। अभी कुछ दिनों में, पिछले साल 1 महीना बयान में बहुत मशगूल था, मैं दीवा भी नहीं आता था, और आता था तो कभी खड़े खड़े, तो मेरी वालदा मुझे ख्वाब में आए कि मौल साहब कहाँ छो, हम ये दिखाता नहीं, हम कहाँ छो, कहाँ भरोसा, बस इतना ही कहा मुझे। वो खुश बहुत थे, बहुत खुश थे। जिस दिन हमने दफनाया रात को 3 बजे, आपको मालूम होगा अल्लाह मेरा सुन रहा है, वो कैसी नेक। और मेरी माँ, इसलिए नहीं कह रहा हूँ, हमारी माँ बहन ऐसी नेक बनो, अल्लाह की वलिया औरत थी। मैं मेरी माँ थी इसलिए नहीं कह रहा हूँ, एक एक मजलिस में 5-5 पारे कुरान पढ़ती थी, रोज़ाना 15-15 पारे, तहज्जुद कभी नहीं छूटती थी। 32 साल की जवानी की उम्र में बेवा हो गई थी, मगर पाक दामन औरत थी। मैं 3 बजे सोया, 4 बजे उठा, मैंने रात को ईशा और तरावी रात को 3 बजे हमने साथियों के साथ ब्रिज नगर में पढ़ी। अल्लाह की कसम, अल्लाह ने मुझे ख्वाब दिखाया कि इंतहाई जवान
खूबसूरत चेहरे में जन्नत का लिबास पहने हुए, अल्लाह की कसम खाकर कह रहा हूं, मेरे पलंग के पास खड़े थे, जिस दिन दफनाया उसी दिन। अल्लाह ताला आप लोगों को भी बतलाते, लोग मुझे पूछते दीवागांव में कई लोगों ने ख्वाब देखे, ये साबिर आपा के बारे में बतलाएंगे, बहुत अल्लाह की नेक बंदी थी। अल्लाह ताला हमको खुशखबरी देते कि घबराओ नहीं, वो जन्नत में मजे कर रहे। नूरानी साहब का गम किसको नहीं था, ये मौलाना यूनुस साहब तो सफर में थे, इनके चेहरे से अब भांप रहा था मैं कि इनको कितना गम है। मौलाना सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? ये सफर में थे नूरानी साहब, उनके चेहरे पर मैं असर देख रहा था, 5,000 आदमी उनके जनाजे में होंगे, हाजी याकूब सबात के जनाजे में भी, कैसा मजमा, हर एक नेकियां करके गया। अल्लाह ताला आमीन के अल्लाह सबकी मगफिरत फरमा। दुश्मन कैसा भी हो आपका जानलेवा, अगर मरने के बाद उनकी कब्र पे भी जाना चाहिए। बार बार मैं साल में 200-250 मरतबा कब्रिस्तान जाता हूँ, सिर्फ दीवा गांव नहीं, कल सेलवास में रात को मैं, हम रात फंस गए, वरना मैं रोटी खाने के बाद सेलवास में भी वहाँ बयान में वहाँ पहुँचता कब्रिस्तान, अक्सर जगह में जाता हूँ। आप सासम ने फरमा कब्रिस्तान जाओ, आखिरत की फिक्र पैदा होती। आदमी ये सोचेगा यहाँ बड़े बड़े मूछ वाले चले गए, मेरी क्या हैसियत। अल्लाह ताला शान हो हम तमाम को कब्रिस्तान जाने की, भाई ज़ोर से इंशाल्लाह बोलो ने जाओगे कम। मेरी दो बहनें रविद्रा करमली में हैं, मेरे उस्ताद है मुफ्ती अब्दुल्ला साहब, मुफ्ती बेमात साहब, मैं जब वक्तन फवक्तन स्पेशल उनकी मज़ारात पे जाता हूँ। अल्लाह ताला हमें आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमाए, और हमारी मरहुमा साबिर आपा नाव टुटला, अल्लाह ज़ोर से आमीन के अल्लाह उनकी मुकम्मल मगफिरत फरमाए। अल्लाह हमारे सब के मरहुमीन की बख्शिश फरमाए, जन्नत में आला मकाम अता फरमाए, अल्लाह उनसे राज़ी हो जाए, और आज की मजलिस का पूरा सवाब ख़ास तौर से साबिर आपा मरहुमा को, इसी तरह उनके माँ बाप हाजी यूसुफ साहब नौराज, उनके रिश्तेदार हमारे बाबू भाई कोया, उनके माँ बाप कितने नेक थे, अमीना खाला वगैरह कितने नेक लोग थे, ऐसे हमारे सब जितने यहाँ बैठे उन सब के मरहुमीन, और अल्लाह पूरी उम्मत पिछले जितने नबी गुजरे उनके हाथ पर ईमान लाने वाले, रसूलुल्लाह सासिम के हाथ पर ईमान लाने, और क़यामत तक जितने लोग ईमान लाएंगे इंशाल्लाह बोलो अल्लाह सबका इसका सवाब पहुँचा दे। अल्लाह ताला मेरे और आपके बैठने को कबूल फरमाए। ये अजमन वस जुमला जहाँ अमीन बाद, मेरी तकरीर तो 2 घंटे की होती है मगर मेहमानों को वादा किया था, 1 घंटे 5 मिनट में ख़त्म कर दी। वाखिर दावाना अकलमन को इशारा काफ़ी है, वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये हज़रत मौलाना अब्दुल क़ादिर साहब पड़ोस के मुल्क नेपाल से आए हैं, मौलाना का मदरसा है जामिया उम्मे सलमा, ये पहले जब मैं जाता था तो झोंपड़ियों में था, यहाँ मैंने इनकी सब पहचान करा दी, और माशाल्लाह गुजरात के मुसलमानों ने बड़ी मदद की, तो अब वो माशाल्लाह, अक्सर ये बिहार के लोग नेपाल में दाखिल हो गए हैं, तो बेचारे गरीब इलाके के लोग हैं। मौलाना का जब मदरसा था तो ओनली मदरसा था, मगर आप उनसे पूछ लीजिए, उन लड़कियों को बेचारियों को उन देहातों में आकर कुछ खबर नहीं थी कि स्कूल क्या चीज़। मैंने मौलाना को मशवरा दिया कि अल्लाह ताला ये भी पूछ सकता है क़यामत के दिन कि दुनियावी तालीम भी तो मैंने ही तो उतारी थी, भाई पूरा मजमा ज़ोर से बोलो, साइंस और टेक्नोलॉजी किसने दिए, ज़रा ज़ोर से बोलो ना, अल्लाह ने, इंसान कुछ लेकर नहीं आया। तो मैंने कहा दुनियावी तालीम पढ़ाना कुछ गुना नहीं, तब मौलाना ने बाकायदा स्कूल चालू कर दी और 7 तक पहुंच चुके हैं, अल्लाह चाहे तो आगे भी पहुंचेंगे, और बड़ा गरीब इलाका है। मौलाना आपके ज़िले का नाम क्या है? रोहतहट, ये काठमांडू के पास, काठमांडू राजधानी है, तो वहाँ से तशरीफ़ लाए हैं। अल्लाह ने जिसको माल दिया हो लिल्लाह ज़कात सदक़ात और खैरात से हम लोग सब इमदाद करेंगे, अल्लाह ताला हमारे सब अतियात को कबूल फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुरूद शरीफ पढ़ लें, दुआ कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वलाक़िबतु लिल्मुत्तकीन, वस्सलातु वस्सलामु अला खैरि खल्क़ी मुहम्मदिन वआलिही वसहबिही अजमईन। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما اے اللہ ہم سب کی مغفرت فرما ہماری عمروں میں برکت عطا فرما نیک اعمال کے ساتھ تندرستی کے ساتھ गुनाहों से परेशानियों से बचाते हुए तेरे दीन का काम कराते हुए
उम्र में बरकत अता फरमा, और जब दुनिया से जाने का वक्त आ जाए ए अल्लाह हम सबको ईमान पर मौत अता फरमा। ए अल्लाह आज के इस बयान में के लिए मरहुमा साबिरा आपा, उनके बेटे, उनके शौहर और उनकी बहन हफ्सा आपा और उनके शौहर और तमाम रिश्तेदार, और इसी तरह असलम भाई पीर और उनके सारे नौजवान, इन लोगों ने बड़ी मेहनतें की, हाशिम भाई टुटला नाव और भी बहुत सारे लोग जिनके नाम याद नहीं, ए अल्लाह इन सबको दुनिया आखिरत में बेहतर से बेहतर बदला अता फरमा। ए अल्लाह बाहर से भी बहुत दूर दूर से लोग बड़ौदा तक से आए, इधर सूरत से तक से आए, ए अल्लाह इधर दूर अल्लाह पूर्व जवार के देहातों से भी आए, ए अल्लाह अपने फजल व करम से इन लोगों के आने को कबूल फरमा। ए अल्लाह इनके माँ बाप की, इनके रिश्तेदारों की जो कब्रों में है, अल्लाह इनकी मुकम्मल मगफिरत फरमा। खासकर हमारे माँ बाप जो जिंदा हैं, ए अल्लाह उनकी कदर करके दुआएं लेने की हमें तौफीक अता फरमा, और जो दुनिया से चल बसे ए अल्लाह उनकी मुकम्मल मगफिरत फरमा। ए अल्लाह उनकी करवट करवट बख्शिश फरमा, उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। ए अल्लाह हमारे माँ बाप की से तू राजी हो जाए, उनका हशर नबियों के साथ, सिद्दीकीन के साथ, शहदा सालिहीन और सालिहात के साथ फरमा। ए अल्लाह ये वो हमारे माँ बाप थे जिन्होंने बड़ी गरीबी में ज़िंदगी गुजारी, मौला बड़ी गरीबी में ज़िंदगी गुजारी, ये दीवा गांव में लाइट नहीं थी, ये पक्की सड़क नहीं थी, कच्चे मकान थे, ए अल्लाह पक्की टॉयलेट और बाथरूम नहीं थे, ये वाटर वर्क्स नहीं था, मौला कुओं में पैसे पानी खींच खींच कर हमारी माएँ घरों में मटके भरती थी और हम लोग उन पानियों को पीते थे, वो दिन हम भूल नहीं गए। हमारे गरीब माँ बाप की तो मगफिरत फरमा, हमारे गरीब माँ बाप की मगफिरत, उनकी नेकियों को कबूल फरमा। उस वक्त हम लोगों को जना है उन माँ बाप ने जब ये बड़ी बड़ी हॉस्पिटलें और डिलीवरी के सामान नहीं थे, ए अल्लाह उन माँ बाप की तो मगफिरत फरमा, उनके दर्जात को बुलंद फरमा। ए अल्लाह ये वो माँ बाप थे जो ईद के दिन फटे पुराने कपड़े पहनते थे और हम औलादों को नए कपड़े पहनाते थे, ए अल्लाह उनके एहसानों को भुलाया नहीं जा सकता, उंगली पकड़ पकड़ कर हमको मदरसा स्कूल बतलाते थे। वो माँ बाप आज कब्रों में है, तू रहीम है, तू करीम है, तू गफूर रहीम है, ए अल्लाह आप गफ्फारु ज़ुनूब है, आप सत्तारुल अय्यूब है, अरहमर राहिमीन अकरमल अकरमीन है। ए अल्लाह हमारे गरीब माँ बाप जो कब्रों में, उन सब की बख्शिश फरमा, उन्हें जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा, उन सब से तू राजी हो जा मौला, इनकी कब्रों को रहमतों से, बरकतों से और मगफिरतों से ढांप ले मौला। ए अल्लाह हमारी जिंदगी कितनी 60-70 बरस की, ए अल्लाह उसमें कितने लोग ऐसे जो 50 पार गए, कोई 60-70 पर वैसा है, कब मौत आ जाए कोई ठिकाना नहीं, और ये बेवफा दुनिया जब हम कब्रों में चले जाएंगे कोई कब्र पर आएगा नहीं, लोग हमारे मरने की राह देखते हैं मौला, ये ऐसी दुनिया है। ए अल्लाह लोग हमारे मरने की राह देखते हैं, ए अल्लाह ये बेवफा दुनिया का कोई भरोसा नहीं, तू उससे पहले पहले हमें नेक आमाल की तौफीक दे कि हमारी कब्रों में नूर फैल जाए। ए अल्लाह हम सब के जमा होने को कबूल फरमा, हमारे इस बैठने को कबूल फरमा, हमारे साबिर आपा नाव टुटला जिनका इंतकाल हुआ, अल्लाह इनकी कब्र को नूर से भर दे, उनसे तू राजी हो जा। ए अल्लाह यहाँ की औरतों ने बतलाया कि मरने के बाद उनका चेहरा हंसता हुआ था, ये ईमान पर मौत की निशानी है। अल्लाह वो बड़ी नेक खातून थी, अल्लाह इसी मदरसे में पढ़ी, तो उनकी बख्शिश फरमा दे, अल्लाह उनकी नेकियों को कबूल फरमा दे। लोग सुनाते हैं कैनेडा के लोग के साबिर आपा कैनेडा से भी लोगों को, भूखों को, गरीबों को बहुत खिलाते पिलाते थे, कपड़े पहनाते थे, अल्लाह इनकी तमाम नेकियों को कबूल फरमा, इनकी नमाज रोजे तिलावत तस्बीहात को कबूल फरमा। अल्लाह इनके दोनों बेटों को, इनकी बहुओं को, इनकी बहनों को, उनके रिश्तेदारों को, उनके भाई को और जितने भी इनकी बहनें हैं, ए अल्लाह तो इन सबको सब्र जमील अता फरमा। अल्लाह भाई बहनों ने एक बड़ी नेक बहन को खोया है, ए अल्लाह इनके घर के खले को अब तू ही पुर फरमा दे, इनके दिलों पर सकीनत और सुकून नाजिल फरमा। ए अल्लाह हमारे भाई बहन, हमारे माँ बाप, हमारे मामू चचा मुमानिया खाला खालू रिश्तेदार, हमारे दादा दादी नाना नानी परदादे परनाने परदादियाँ परनानियाँ, पूरी उम्मत की तू बख्शिश कर दे मौला। कयामत बहुत करीब आ गई और ये उम्मत सो रही है, अल्लाह कयामत बहुत करीब आ गई। उलमा की 20 किताबें मार्केट में आ गई कि दज्जाल के निकलने की तैयारी है, अमेरिका में
बांग्लादेश के एक डॉक्टर अब्दुल मोहसिन है, बड़े साइंटिस्ट हैं, अल्लाह आप तो रब्बुल आलमीन आपको सब खबर है, वो तो तारीख के साथ बतला रहे हैं कि 4-5 बरस में दज्जाल निकला तो ईसा अलैहिस्सलाम के आने की तैयारी है। ए अल्लाह उन्होंने चांद और सूरज के हिसाब से लिखा। साइंस वाले कह रहे हैं कि दुनिया चंद बरस की है, इन लोगों ने भी कबूल कर लिया। परवरदिगार तू सारी मखलूकात का मालिक है, तू सबको बतला रहा है और ये उम्मत सो रही है। आखिरत की तैयारी की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह उलमा के पास बैठने की तौफीक अता फरमा। दावत तबलीग के काम में उम्मत को जुड़ने की तौफीक अता फरमा। घर घर तालीम जिंदा हो, मस्जिदवार जमातों में लोग बैठे, अल्लाह इसी तौफीक अता फरमा। खानकाहों के बुजुर्गों के पास बैठकर अपने दिल की इस्लाह की तौफीक अता फरमा। उलमाए हक की किताबें पढ़ने की तौफीक अता फरमा। ए अल्लाह आज कई लोगों के फ़ोन आए कि इज्तिमात के काम चल रहे हैं जिताली डढाल से, कि उसके लिए दुआ की जाए सबके सामने। अल्लाह इस आने वाले इज्तिमात को उम्मत की हिदायत का जरिया बना दे। घर घर तालीम जिंदा हो, हमारी जवान बेटियां बहुत सी गैर मुस्लिम होकर ईमान छोड़ रही कॉलेज यूनिवर्सिटियों में, अल्लाह ने दोबारा कलमा पढ़ने की तौफीक अता फरमा। और अल्लाह ये मुसलमानों को तो समझा दे कि सिर्फ ज़रूरत की दुनिया की तालीम ले, इसके लिए इतना ज़्यादा कोशिश न करे कि हमारी बहनें और बेटियाँ ईमान छोड़ दें। और अगर अल्लाह लेने का शौक़ हो तो उनको समझा दे कि ऐसी जगह भेजे जहाँ सिर्फ लड़कियों की तालीम। परवरदिगार आलम, वीडियो देखकर बड़ा दुख होता है, बहुत सारी लड़कियाँ, अखबार की रिपोर्ट आ रही है कि 80,000 मुस्लिम लड़कियों ने इस्लाम छोड़ दिया। ए अल्लाह उम्मत की इन बहनों को बेटियों को ईमान की तरफ आने की तौफीक अता फरमा। हमारी इन दुआओं को अपने फजल व करम से, अपने पाक नामों के तुफैल, प्यारे हबीब जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफैल कबूल फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम, रहमतिक या अरहमर राहिमीन। सब अपनी जगह बैठे।